अगर आपको भी ऐसा इशू आ रहा है कि कुछ भी चेंज होने में आपको खाली एक अलर्ट बीप आ रही है, नोटिफिकेशन की साउंड नहीं आ रही है, देखिए जैसे यहाँ पे आ रहा है जैसे बीप साउंड और कुछ चेंज हो रहा है, ठीक है, नोटिफिकेशन की नहीं आ रही, तो उस केस में आपको क्या करना है, नोटिफिकेशन साउंड नहीं आ रही है तो आपको जाना है होम में, ठीक है। होम में आप यहाँ पे जाएंगे, ऑडियो सेटअप में जाएंगे। ऑडियो सेटअप से अगर हम बाहर आते हैं तो यहाँ पे आता है वॉल्यूम सेटअप, ठीक है। वॉल्यूम सेटअप में जाएंगे, यहाँ पे नोटिफिकेशन का 0 होगा तो उसको इंक्रीज़ कर दीजिए, लाइक वट एवर यू वांट 4 5। मैंने 7 रखा। अब देखिए सिटी ड्राइव मोड नोटिफिकेशन आने लग गए। तो बहुत सारे केसों में क्या होता है ड्राइव मोड कि ये नोटिफिकेशन का साउंड ही 0 कर देते हैं लोग बाय मिस्टेक, और फिर ये उनको सुनाई नहीं देता कोई भी नोटिफिकेशन। जैसे कि डोर ओपन है, हजार्ड लाइट है, ब्रेक के साथ आप कार चला रहे हैं, जो भी इसका वॉइस नोटिफिकेशन वो नहीं आता। तो अगर आपको इनेबल करना है तो नोटिफिकेशन आके उसका वॉल्यूम सेट कीजिए।